क्वेश्चन नंबर 13 में अ सोनोमीटर वायर ऑफ लेंथ 1.5 मीटर इज मेड ऑफ स्टील. द टेंशन इन इट प्रोड्यूसेस एन elastic strain of 1%. What is the fundamental frequency of steel if the density and elasticity of steel are given? तो देखो वायर का लेंथ हमको गिवन है, टेंशन की वजह से जो स्ट्रेन आ रहा है उसकी वैल्यू भी गिवन है, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी हमको इसमें कैलकुलेट करनी है. तो देखो अगर हम किसी वायर को स्ट्रेच कर रहे हैं, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का वैसे तो फॉर्मूला है 1/2L √T/μ. ठीक है, इसको हम लोग ऐसे कन्वर्ट करते हैं कि म्यू होता है kg/मीटर और म्यू को अगर हम डेंसिटी में कन्वर्ट करें तो इसको हम लोग लिख सकते हैं ρ/A. ठीक, इसके बाद टेंशन अपॉन एरिया बन जाता है स्ट्रेस, तो स्ट्रेस को हम लोग लिख सकते हैं y स्ट्रेन, तो ये हो जाता है y स्ट्रेन T/A की जगह एंड होल डिवाइडेड बाई रो. तो अब सीधे सीधे वैल्यू रखनी रह गई. देखिए तो 1/2L का मतलब हो गया 1/3 बन जाएगा इंटू √ y की जगह आएगा 2.2 इंटू 10⁻11, स्ट्रेन की जगह 0.01 अपॉन डेंसिटी की जगह 7.7 इंटू 10⁻3. तो इसको अगर आप कैलकुलेट करोगे तो ये 178.2 हर्ट्ज़ के बराबर आ जाएगा.